इस सर्दी में आप अपने बच्चों को खांसी से कैसे महफूज रख सकते हैं? पहले तो आपने ये मेक श्योर करना है कि उनको वार्म और लेयर्ड क्लोथ्स पहनाएं ताकि कोल्ड और ड्राई एयर उनके लंग्स में एंटर ना हो, क्योंकि इस सीजन में अक्सर बच्चों को चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है। बच्चों को हाइड्रेटेड रखें, ज्यादा से ज्यादा फ्लूइड्स दें लाइक वाटर, मिल्क एंड इलेक्ट्रोलाइट्स वाटर। अपने घर को डस्ट फ्री और क्लीन रखें ताकि वो हर किस्म की एलर्जी से महफूज रहें। अपने बच्चे को टीच करें कि अगर खांसी या छींक आ जाए तो फौरन अपने हाथ धोएं। अगर किसी वजह से बच्चे को खांसी स्टार्ट हो गई है तो आपने क्या करना है? अगर बच्चे की एज 1 साल से ज्यादा है तो उसे डेली 1 टेबल स्पून हनी का दें। वार्म लिक्विड्स दें लाइक टी एंड सूप।